شكراً يا ربي شكراً هديت قلبي شكراً ودربي شكراً شكراً يا ربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرین آج ہم روزہ اور سحری کے موضوع پر گفتگو کریں گے. سحری روزے کا ایک اہم حصہ ہے. دوسرے لفظوں میں روزے کی ابتدا سحری سے ہوتی ہے. یہ سحری کیا چیز ہے اور اس کی کیا اہمیت ہے اور اس کا وقت کب ہوتا ہے؟ قرآن پاک میں اس کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر. کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ واضح ہو جائے تمہارے لیے سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے فجر کے وقت. جب یہ آیت نازل ہوئی تو ایک صحابی نے رات کے وقت اپنے سرحانے کے نیچے ایک سفید دھاگا رکھ لیا اور ایک سیاہ دھاگا رکھ لیا اور وہ رات بھر دیکھتے رہے کہ کس وقت ان دو دھاگوں کا فرق معلوم ہوگا. جب وہ اس چیز کو پہچان نہ پائے تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں ذکر کیا تو آپ نے فرمایا کہ اس سے مراد سیاہی شب کی دھاری ہے اور سفیدہ صبح کی دھاری ہے، یعنی جب رات اور دن آپس میں الگ الگ نظر آنا شروع ہو جائیں یا دن کا آغاز ایک طرح سے یا فجر کا آغاز ایک طرح سے نمایاں ہونے لگے تو وہ وقت سحری کا وقت ہوتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سحری کے لیے آزان ہوا کرتی تھی. ایک متفق علیہ روایت کے مطابق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ رات کو سحری سے قبل آزان دے دیا کرتے تھے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت تک کھاؤ پیو جب تک کہ ابن ام مکتوم آزان نہ دے دیں، اس لیے کہ ابن ام مکتوم ایک صحابی کا نام ہے، اس وقت تک آزان نہیں دیتے جب تک فجر نہ ہو جائے. اور سحری میں یہ بات بہت اہم ہے کہ انسان کچھ نہ کچھ کھا لے یا کچھ پی لے، کیونکہ بغیر کھائے پیے روزہ رکھنا کچھ پسندیدہ نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو بار فرمایا تم لوگ وصال سے بچو یا صوم وصال سے بچو. اہل کتاب اور مسلمانوں کے روزوں میں جو فرق ہے وہ سحری ہی کو قرار دیا. مسلم کی ایک حدیث میں آتا ہے عن عمرو بن العاص قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فصل ما بین صیامنا وصیام اہل الكتاب اکلت السحر. حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان سحری کھانے کا فرق ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مزید تاکید بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ سحری کھانے والوں پر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی ہے. مسند احمد کی ایک روایت کے مطابق آپ نے فرمایا کہ سحری کھانا باعث برکت ہے، اسے مت چھوڑو چاہے کوئی ایک گھونٹ پانی ہی پیئے، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر رحمت بھیجتے ہیں. حضرت انس سے بھی روایت ہے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسحروا فإن في السحور برکہ، کہ سحری کیا کرو کیونکہ سحری کرنے میں برکت ہے. گویا یہ ایک بابرکت کھانا ہے اور پسندیدہ ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارا دین ہمیں اعتدال سکھاتا ہے. جہاں دن بھر کھانے پینے سے بچنے کے لیے کہا گیا، وہاں روزے کے ابتدا میں یا آغاز میں کھانا کھانا یا کچھ بھی کھانا پسندیدہ قرار دیا گیا اور کچھ نہ کھانا اس سے منع کیا گیا. عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ جب ہم ایک کام شروع کرتے ہیں پھر اس میں ہمیں لطف آنے لگتا ہے، پھر ہم اسے کرتے ہی جانا چاہتے ہیں، لیکن
नेकी के काम में भी एतदाल जरूरी है और इंतहा पसंदी दुरुस्त नहीं। इसीलिए हम देखते हैं कि सहरी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुबारक नाश्ते का नाम दिया। इरबाज बिन सारिया से रिवायत है, कहते हैं कि एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान में मुझे अपने साथ सहरी खाने के लिए बुलाया और फरमाया कि हलुम इलल गदा इल मुबारक, आओ मुबारक नाश्ते के लिए। यानी आपने सहरी की दावत किस तरह दी कि आओ मुबारक नाश्ते के लिए। सहरी आप किसी भी चीज से कर सकते हैं, बाकायदा खाना भी खा सकते हैं, खजूर भी खा सकते हैं, दूध पी सकते हैं, पानी पी सकते हैं, किसी भी चीज से आप सहरी कर सकते हैं। लेकिन सहरी के वक्त खजूर खाना पसंदीदा अमल है। अन अबी हुरैरा तकाल قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم سحور المؤمن التمر, आपने फरमाया कि मोमिन के लिए बेहतरीन सहरी खजूर है। अब सहरी से मुतल्लिक कुछ चीजें ऐसी हैं कि जिनका हमें ख्याल रखना चाहिए। आमतौर पर बहुत से लोग सिर्फ सहरी इसलिए नहीं खाते कि वो सुबह उठ नहीं सकते या उनको उठना मुश्किल लगता है। तो जाहिर है कि अगर हमें ये मालूम हो कि सहरी खाने वालों के लिए फरिश्ते दुआ करते हैं और ये एक बाबरकत चीज है और सहरी खाकर रोजा रखना ज्यादा अजर व सवाब का बायस है तो हम उसके लिए कोशिश करेंगे। लेकिन कोशिश किस तरह की जाए, तो उसमें पहली चीज तो यह है कि रात को जल्दी सोया जाए। वैसे भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका यह था कि नमाज इशा के बाद आप बातें करने को नापसंद करते थे और सो जाया करते थे। तो गोया अगर रात के वक्त इंसान जल्द सो जाता है तो सुबह सहरी के वक्त उठने में उसको मदद मिल सकती है। फिर इसी तरह यह है कि अगर किसी को उस वक्त खाना पकाने में मुश्किल हो तो आप ये भी कर सकते हैं कि रात के वक्त कुछ तैयारी करके सो जाएं। और अगर खाने को दिल ना भी चाहे तो कोई ऐसी चीज इख्तियार कर लें जो आपकी पसंदीदा हो, या फिर यह है कि उस वक्त आप थोड़ा सा ही कुछ ले लें, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता ये आदत आप डेवलप कर सकते हैं। अगर एक दिन आप थोड़ा सा खाएंगे फिर दूसरे दिन थोड़ा और खा सकते हैं। और फिर यह भी है कि खाने में इत्तदाल बरतना चाहिए, ऐसी चीजें खाने से भी परहेज करना चाहिए कि जिससे आपको तकलीफ हो और आपको भारीपन महसूस हो, क्योंकि उससे फिर इबादत की लज्जत खत्म होकर रह जाती है। बाज़ुकत यह देखा गया है कि लोग सहरी के वक्त से सही फायदा नहीं उठाते। सहरी का वक्त एक बहुत बाबरकत वक्त होता है, उस वक्त दुआएं कबूल होती हैं, उस वक्त अल्लाह के हुजूर झुकना और खुशू-खुजू से नमाज अदा करना एक बेहतरीन इबादत होती है। अगर उस वक्त थोड़ा बहुत खाने के बाद इंसान अपने वक्त को जिक्र इलाही में गुजारे तो ये इंसान के लिए बहुत सआदत का बायस हो सकता है और उसकी रूहानी कुव्वत में मजीद इजाफे का सबब हो सकता है। लेकिन ये देखा गया है कि बाज़ुकात लोग इस वक्त फिर सो जाते हैं। फिर इसी तरह यह कि बाज़ लोग उस वक्त को बातचीत करने में, टेलीफोन करने में, गपशप में गुजार देते हैं। तो फजर का वक्त बहुत सुहाना वक्त होता है, उस वक्त को रोजा रखने के बाद नमाज पढ़िए, नमाज के बाद कुरान पाक की तिलावत कीजिए, क्योंकि इन कुरान अल फजर काना मशहूदा, उस वक्त फरिश्ते हाजिर होते हैं। जिक्र अजकार कीजिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम कुछ मखसूस अजकार भी किया करते थे जो सुबह शाम की दुआओं के नाम से मारूफ हैं, वो दुआएं हिफाजत की दुआएं भी हैं। तो अगर उस वक्त इंसान उन दुआओं को पढ़ता है तो वो उसके लिए बहुत अजर व सवाब का बायस है। फिर इसी तरह यह है कि सहरी खाते वक्त इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि हमारे आसपास वो लोग जो सहरी पकाने में या सर्व करने में हमारे मददगार हैं, उन लोगों के लिए भी इतना वक्त बच जाए कि वो भी अच्छे तरीके से सहरी कर सकें। क्योंकि अमूमन लोग अपने सर्वेंट्स को या अपने खिदमतगारों को इतना मौका नहीं देते कि वो इत्मीनान से खा सकें। हमारा दीन तो हमें यही सिखाता है कि हम दूसरों का भी ख्याल रखें, दूसरों की गमगुसारी करें और दूसरों की मदद करें। तो अगर हम अपनी इबादत के वक्त खुद गर्ज हो जाएंगे और दूसरों का लिहाज नहीं रखेंगे तो इससे इबादत की सही रूह को नहीं पा सकेंगे। बहरहाल सहरी से मुतल्लिक अगर आपके जहन में कुछ मजीद सवाल हो ताकि इस मौजू को मजीद वाजे किया जा सके तो आप सवाल कर सकते हैं। स्वामी, विसाल से क्या मुराद है? विसाल का लफ्ज वसल से है जिसका माना है मिलाना। अहले किताब में रोजे के मुख्तलिफ तरीके राज थे,
जिसमें से एक तरीका सौम्य विसाल का था और उसकी भी कई शक्लें थी। मसलन एक शक्ल ये थी कि एक शख्स फर्ज रोजों के सिवा नफली रोजे इस तरह से रखे कि बगैर वक्फे के मुसलसल महीने महीने या दो महीने के रोजे रखता चला जाए। और सौम्य विसाल की दूसरी शक्ल ये थी कि एक शख्स सहरी खाकर दूसरी सहरी तक मुसलसल रोजा रखे और बीच में कुछ न खाए पिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया है क्योंकि ये इंसान के ऊपर बहुत मशक्कत का सबब बन जाता है और इस तरह की फाका कुशी जो है उसमें फिर इबादत की स्पिरिट कम हो जाती है और नफ्स कुशी का एक दूसरा रुझान पैदा होता है जो पसंदीदा नहीं। क्योंकि इस्लाम में इबादत की गर्ज या मकसद अजियत देना नहीं है, तरबियत करना है जी। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि अजानें हो रही होती हैं और हमारी आंख खुलती है, तो ऐसे में जल्दी से उठ के कुछ ना कुछ खा लेते हैं और अमूमन ऐसा होता है कि आखिरी अजान होने तक खाते ही रहते हैं, तो क्या इस तरह से रोजा हो जाता है? इसमें आप देखिए कि सहरी खाने में ताखीर जो है वो पसंदीदा है। अब अजानों के औकात बाज़ोकात मुख्तलिफ हो सकते हैं क्योंकि सब अजानें सहरी के इख्तिताम का ऐलान नहीं होती, इसलिए आपके पास ऐसा कैलेंडर या चार्ट होना चाहिए जिससे आपको ये मालूम हो कि सहरी खाने का वक्त कब तक है। लेकिन यह है कि यह समझना कि बहुत जल्दी सहरी खा लेने से ज्यादा सवाब मिलेगा तो ऐसा नहीं। मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है कि तीन बातें अखलाके नबुव्वत में से हैं, नंबर एक रोजा जल्दी इफ्तार करना, नंबर दो सहरी देर से खाना यानी आखिरी वक्त तक खाना, और नंबर तीन नमाज में दायां हाथ बाएं हाथ के ऊपर रखना। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक और रिवायत है कि आपने फरमाया जब कोई आदमी आजान सुने और पीने का बर्तन उसके हाथ में हो तो उसे फौरन ना रख दे बल्कि अपनी जरूरत पूरी कर ले। तो अगर एक शख्स ऐसे वक्त में उठा कि जब आजान हो रही है, अब उस वक्त में कुछ खाने का वक्त तो नहीं होगा, कुछ पी सकता है, मसलन दूध का गिलास पी सकता है, एक आध खजूर खा सकता है, तो दो चार मिनट का वक्त उसको मिल सकता है, तो उसमें आजान के इख्तिताम तक अगर वो अपनी जरूरत पूरी कर ले तो कोई हर्ज नहीं। लेकिन फिर ये याद रहे कि आजान सहरी के इख्तिताम की आजान नहीं होती, वो नमाज फजर के ऐलान के लिए होती है। अगर आपके पास ऐसा निजाम औकात है जिससे आपको ये पता चल जाए कि सहरी का आखिरी वक्त कौन सा है और उससे दो चार मिनट आगे पीछे हो जाए तो इंशाल्लाह ताला रोजा हो जाएगा। अगर किसी वजह से सहरी नहीं कर सके तो क्या सहरी किए बगैर रोजा हो सकता है? जी हाँ, बिल्कुल रोजा हो जाएगा। अगर आपने रात को सोने से पहले ये नियत की थी कि सुबह मैं रोजा रखूंगी तो इंशाल्लाह ताला अगर सहरी नहीं भी खाई तब भी रोजा हो जाएगा। इसके साथ ही हमारी आज की गुफ्तगू का वक्त खत्म होता है। कल तक के लिए इजाजत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।